Good morning. Anand Live and its entire team take great pleasure today to wish His Holiness Dalai Lama a very happy birthday. The teachings of His Holiness Dalai Lama have been a great influencer on the world through its lessons of compassion, love, peace, and happiness. Once again, good morning, Namaskar, Jai Hind, a warm welcome to all on today's episode of Indo-Tibet Friend Circle. I am your host, Shweta Rana, and you're watching us on NIN Live. My co-host today is Mrs. Himangi Sinha. Namaskar, Shweta. Thank you so much. Good morning, ma'am. A very warm welcome to you on today's episode. Thank you so much, Shweta. My guest today is Padma Shri Professor Geshe Gawang Samten, Vice Chancellor of the Central Institute Namaskar, of Higher Studies. Namaskar, sir. Namaskar, sir. Aapka bahut bahut swagat hai, sir. Dhanyawad. Ashweta? I would like to give a brief introduction of VC sir to our viewers today. Born on July 7, 1956 at Dokhar in Central Tibet, Professor Samten came to India along with his parents after the Chinese occupation of Tibet in 1959. He possesses a rare combination of education on modern lines as well as the Tibetan monastic system. As a result of his outstanding achievement in the field of research, he was promoted to the position of Professor of Buddhist Philosophy. He is also actively engaged in the Hindi translations of Buddhist texts that are in Sanskrit and Tibetan. He is instrumental in promoting Buddhist studies in India and has held visiting professorship at Hampshire, Amherst and Smith Colleges in the USA and the University of Tasmania in Australia. He has also served in the editorial board of International Association of Tibetan Studies in Harvard and has been the vice president of Association of Indian Universities and served as a chairman and member of various expert committees. In 2009, he has been awarded the Padma Shri, one of the country's highest civilian awards by the President of India for his distinguished services in the field of education and literature. In 2016, he was awarded by the Vesak Samman by the Government of India. He is currently the Vice Chancellor of Central Institute of Higher Tibetan Studies, Sarnath, Varanasi. Sir, a warm welcome to you once again Thank you, our platform. It's an honor for us to have you here today. Himangi ma'am, I request you to ask your first question. आपको बहुत बहुत प्रणाम और हम सच में भाग्यशाली हैं कि आज आप हम आपसे आज बात कर पा रहे हैं इतने एक पावन मौके पे. तो मैं आपसे सबसे पहले ये जानना चाहूंगी कि जब आप इंडिया आए थे ल्हासा से तिब्बत से, आप बहुत छोटे होंगे और आप जैसे हमने सुना है कि आप अपनी फैमिली के साथ आए, तो उस समय की कुछ यादें आपकी और आपके जो फैमिली है वो किस तरह से तिब्बत को याद करती है इंडिया में, या वो क्या कुछ मिस करती है तिब्बत के बारे में, वो हम आपसे सबसे पहले जानना चाहेंगे. जी जी, जब हम तिब्बत छोड़ के आए, हमारे गांव छोड़ के आए थे, उस समय माता जी और हमारे भाई और बहन पूरे और फिर सेवक गण सारे लोग थे. तो उस समय पिताजी हमारे साथ नहीं थे. पिताजी ल्हासा में एरिस्टोक्रेट के ऑफिसर्स के इंफ्रॉज में वो कार्यरत था. तो हम लोगों को माताजी और हमारे जो ये परिवार अन्य सदस्य और ये हेल्पर्स हैं उन सब के साथ हम लोग वहाँ जब गांव छोड़े, तो माताजी कह रहे थे कि पूरा भारत आने के लिए नहीं था, वो कुछ समय के लिए वहाँ जो टर्बुलेंस है उसको अवॉइड करने के लिए थोड़ा सा दूर जा करके, थोड़ा शहर और कुछ बड़े गांव है उससे थोड़ा दूर जा करके कुछ दिन रहें, फिर उसके बाद आ जाएंगे, नॉर्मल हो जाएगा. तो ऐसे होते होते चलते थोड़ा आगे चले तो टर्बुलेंस नहीं, वो नहीं हुआ, थम नहीं रहा था. तो फिर आगे वो बढ़ते बढ़ते गए थे और आखिरकार फिर पूरा छोड़ करके भारत आए थे माता जी. तो इस तरह से याद मुझे है, जिस दिन हम गांव छोड़ के गए थे, तो फिर मैं मेरे सिस्टर के दीदी के पीठ पर था, तो फिर मैंने पीछे मुड़ कर देखा तो अपने घर एक बड़ा सा सफ़ेद घर, तीन मंजिली वाला,
तो अभी भी मैं स्केच कर सकता हूँ वो किस ढंग से दिखता था। सर, आप एक रेयर कॉम्बिनेशन है, एजुकेशन ऑन मॉडर्न लाइंस और टिबेटन मोनास्टिक पद्धति के, यूर अ रेयर कॉम्बिनेशन। सर, इन दोनों मूल्यों का क्या बेनिफिट रहा है? जी, आप स्कूल एजुकेशन हमारे सिटी वो सेंट्रल टिबेटन स्कूल्स एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन करके जो CBSE का वो है सिस्टम में, उससे अलग करके उस समय तत्कालीन सरकार और ये प्राइम मिनिस्टर ने फिर तिब्बतियों के लिए अलग से एक व्यवस्था करके सेंट्रल सेंटर फॉर या फिर सेंट्रल टिबेटन एजुकेशन या कुछ ऐसे नाम के थे, तो अलग से व्यवस्था दिल्ली से संचालित था, भारत सरकार के द्वारा पूरी तरह से संचालित था। तो उसमें फिर परमपावन जी और नेहरू जी के साथ संवाद में अलग से तिब्बतियों के लिए अलग से स्कूल होने के लिए, मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही एक बड़ा वो निर्णय था, क्योंकि वहाँ तिब्बतियों के लिए अलग से स्कूल स्थापित करना फिर इन लोगों के लिए भाषा की दृष्टि से, फिर अपने एक शिक्षा की दृष्टि से, यद्यपि सारे जो कोर्सेस हैं सोशल साइंस इंग्लिश साइंस वगैरह जितने भी हैं वो सब तो है ही हैं, लेकिन इसके साथ साथ एक गुरुजी हुआ करता था जो फिर एक धार्मिक नहीं कहा जा सकता लेकिन स्पिरिचुअल टीचर्स, जो सोचने के लिए ध्यान करने के लिए इस तरह के पर विशेष ध्यान देते थे, और टिबेटन लैंग्वेज, टिबेटन हिस्ट्री, टिबेटन कल्चर, टिबेटन फिलॉसफी, बुद्धिस्ट फिलॉसफी और थोड़ा सा लॉजिक, इस तरह का स्कूल लेवल के लिए उस सिस्टम में हुआ करता था। वो एक बहुत ही, मैं समझता हूँ कि इससे जितना उस समय नहीं दिखता था लेकिन हिसोलिन परमपावन जी के उनके कल्पना में पूरी एक दूरदृष्टि सब कुछ रहते हुए फिर इसकी स्थापना की, तो ये मैं समझता हूँ कि एक बहुत ही बड़ा कदम था। और ये 1961 में स्थापित हुए थे और तब से तुरंत जितने भी जहाँ टिबेटन सेटलमेंट से था वहाँ फिर स्कूल शुरू हुए थे। मुझे याद है जब मैं स्कूल में गए थे तो उस समय 1963 या 4 में था, तब से फिर हमने ABCD वगैरह सीखा और मैंने अपने ये काका गह वगैरह तिब्बती का श्रुति लेख वगैरह मेरे पिताजी से सीखा, तो तभी से स्कूल की परंपरा शुरू हुई है। तो ये जो CBSE के जो पाठ्यक्रम है वो फिर मॉडर्न के अनुसार ही है और उसके अनुसार हमने ये 8वीं तक अध्ययन किया और फिर यूनिवर्सिटी के सिस्टम में भी एक BA MA के रूप में। और एक जब हम एजुकेशन सिस्टम कहते हैं तो एक और मॉडर्न एजुकेशन का एक मटेरियलिस्टिक अप्रोच वाले मॉडर्न एजुकेशन एक जगह है, और मटीरियल जो अध्ययन है वो फिर नालंदा परंपरा से और तक्षशिला परंपरा से आई है, तो वो फिर एक आध्यात्मिक का मतलब यहाँ पूजा पाठ से नहीं लेकिन भीतरी इनर वर्ल्ड में एक्सप्लोर करते हुए जानने के लिए, फिर बाहरी दुनिया को हम कैसे देख सकते हैं, हम कंट्रोल कर सकते हैं, ये इन दोनों में एक अंतर्मुखी है एक बहिर्मुखी है, ये एक सेंटेंस में कहना हो तो ये कहा जा सकता है। जी सर। और सर दोनों ही बहुत इम्पोर्टेंट है सर एक सक्सेसफुल लाइफ के लिए सर। बिल्कुल। बिकॉज हम सिर्फ एक मार्क पे जाके मेरे ख्याल से इतना विकास नहीं कर सकते सर। बिल्कुल। एक समाज के लिए, एक व्यक्ति के लिए हम आध्यात्मिक पूर्णतया हो करके हम वो कर सकते हैं, साधना करके हम गुफा में जा सकते हैं, वहाँ रह सकते हैं, लेकिन एक समाज को संचालित करने के लिए, एक समाज को आगे बढ़ने के लिए भौतिक विकास भी कुछ हद तक जरूर, अत्यंत जरूर है, लेकिन हम ये एक उसके अति छोर में ना जाएं, तो अति छोर में जाने पर फिर ये भौतिक विकास जो है फिर एक समाज के लिए खतरा बन जाता है। जी सर बिल्कुल सर आपने सही कहा। सर आप बहुत फेमस हैं सर
एजुकेशन के साथ सर रिसर्च पे आपने बहुत जोर दिया है सर, आप हमेशा जोर देते हैं कि एजुकेशन के साथ साथ आपको रिसर्च पे भी उतना ध्यान देना है। तो सर मुझे आपसे ये पूछना है कि हिज होलीनेस ने आपको किस तरह से इंस्पायर किया इस थॉट के लिए सर, कभी क्या उन्होंने अपने इनपुट्स दिए थे? जी, हिज होलीनेस तो अपने गुरु हैं और उनसे इतना टीचिंग्स हमने ग्रहण किया और उपदेश उनसे लिए, तो ये एक पूरे जीवन का जो दर्शन है उन्हीं से प्रेरित है, और जितना हमें करना चाहिए उतना नहीं कर पा रहे हैं, तथा भी जो कुछ भी है परम पावन जी के और अपने गुरु जनों के उस प्रेरणा से है। तो परम पावन जी का जो विजन है और कल्पना है, परिकल्पना है, ये बहुत ही विशाल है। काल की दृष्टि से देखिए, क्षेत्र की दृष्टि से और समाज और समुदाय की दृष्टि से कहीं सीमित नहीं है, व्यापकतम है उनका। काल की दृष्टि से भी एक सुदूरस्थ और फिर उस जो वो है टेम्पोरेली जो है ये एक जगत के अंत तक जाने के लिए, और फिर क्षेत्र की दृष्टि से संपूर्ण जगत इसमें समाहित है, उसको उस इस तरह के चीज ध्यान में रखते हुए फिर उनका विचार है, उनके कार्य क्षेत्र है। इसीलिए आप देख सकते हैं कि परम पावन जी का कार्य क्षेत्र और उनका जो विचार का प्रभाव है संपूर्ण विश्व में है, उसमें कोई अछूता, ये अपने तरफ से अछूता रहे तो दूसरी बात है, लेकिन परम पावन जी के जहाँ तक एक फैलाव है, उनके एक विचार है, उनके अनुकंपा है, उनके जो करुणा और मैत्री का जो एक वो है किरण है, वो सूर्य किरण की तरह हर जगह फैलता है। जी सर, आपके कोई ऐसे यादगार पल है इस होलीनेस दलाई लामा जी के साथ जो आज जब आप याद करते हैं तो चेहरे पे एक मुस्कान छोड़ जाते हैं? वो तो एक नहीं, बहुत सारे वो हैं। जी हाँ, एक जैसे उदाहरण के लिए जब मैं इस पद पर शुरुआत में रहा तो मैं बिल्कुल वो स्वीकार नहीं कर रहे थे, इस उस समय वाइस चांसलर का पद नहीं था, डायरेक्टर के पद था, तो उस समय हम ये बिल्कुल नहीं स्वीकार कर रहे थे कि हम ये मेरा वो नेचर के काम नहीं है, मैं बिल्कुल नहीं करूँगा। और फिर यहाँ से ये प्रेरित किया गया था और हमारे बोर्ड से, अन्य लोगों से, ये सोसाइटी से, तो फिर अंततो गत्वा फिर परम पावन जी के पास चले गए कि अब मुझे नहीं करना है, फिर परम पावन जी का उनके सामने ये रखने के लिए। तो परम पावन जी ने कहा कि ये बहुत लोग जो है अपेक्षा रखते हैं, तो फिर कुछ साल के लिए देखो। फिर उनकी एक जो है करुणा अनुकंपा की जो एक और स्किलफुल वे ऑफ डीलिंग थिंग्स, तो इतना लोग वो अपेक्षा कर रहे हैं तो कुछ समय के लिए देखो, फिर देखा जाएगा। तो फिर किया, तो फिर कहे कि नहीं अब आगे करते जाओ। इसी तरह से मैं यहाँ फंसा हुआ हूँ। तो एक मार्गदर्शन हर चीज में, उनके मार्गदर्शन और समाज की दृष्टि से, संगठन की दृष्टि से, व्यक्तिगत जीवन में इतना एक जो मार्गदर्शन मिलते रहते हैं। और ये इतना ही नहीं, जब प्रवचन देते हैं, सामूहिक प्रवचन देते हैं, उसमें आपका अपना सवाल भी उसी में से फिर मिलते रहते हैं ना। और व्यक्तिगत जब ये के ऑडियंस वगैरह मिलते हैं तो वो तो अलग बात है, लेकिन सामान्य से उसमें भी आपके अपने जो एक मानसिक के वो है दुविधाएं हैं, उसका सवाल फिर उसी में प्राप्त हो जाते हैं। जी, सर आप जैसे अभी आपने जस्ट कहा सर कि आप यहाँ फंसे हुए हैं, मुझे लगता है कि ये हिज होलीनेस का सर विजन है या उनकी वो दूरदृष्टि है जो सही व्यक्तियों को सही जगह पे हमेशा वो मार्गदर्शित करते हैं। और आई एम वेरी श्योर सर कि इतने लोगों को इससे बेनिफिट मिल रहा होगा सर, इसमें कोई शक ही नहीं है। सर मेरा आपसे एक बहुत
मेरी उत्सुकता है सर, बिकॉज आज का जो समाज है, आज का जो विश्व है सर, वो बहुत मटेरियलिस्टिक है सर. आप हर जगह कंपटीशन है सर, हर जगह लोगों, मतलब बच्चा पढ़ता है तो वो इस एंगल से पढ़ाई करता है कि उसको इतना इतना कमाना है सर, है ना सर, उसको अच्छा रिच बनना है या उसको ये सब अपने पास चाहिए चीजें, तो उस दृष्टि से पढ़ाई करता है और फिर वैसे वो सर अपना पद लेता है. सर मेरे को एक उत्सुकता ये है सर कि कभी आपने हिज होलीनेस से चर्चा की है सर इस बारे में कि एक तो मोनेस्टिक वे ऑफ एजुकेशन जो है, लाइफ है, उसको हम उसमें क्या रिफॉर्म्स ला सकें जो ज्यादा से ज्यादा हम युवाओं को प्रभावित कर सकें कि वो लाइफ को किस ढंग से देखें और वो कितना रिलेवेंट उनको लगे मोनेस्टिक वे ऑफ लाइफ. सर इसके लिए कभी सर आपकी उनसे बात हुई? जी सर जी, ये एजुकेशन सिस्टम को लेकर के परम पावन जी इस पर बहुत बहुत ही गंभीर चिंतन है और परम पावन जी का ये विचार है कि आधुनिक के जो भौतिकवाद से प्रेरित शिक्षा की प्रणाली है वो फिर मानव को एक खुशहाली जीवन देना और सुख और शांति वास्तव में देने में सक्षम नहीं है और इसी वजह से फिर उसमें इतना होड़ होता है, स्पर्धाएं होती है और फिर इन सारी स्पर्धा और आदि के कॉम्पिटिटिव लाइफ के कारण फिर बच्चे बहुत ही बचपन से ही पूरा बोझ उठाना पड़ता है और माँ बाप उस पर फिर एक बोझ थोप देते हैं. ये सारी चीज़ें हमारे दृष्टि में एक परिवर्तन लाना है. तो दृष्टि में परिवर्तन लाने में एक मौलिक शिक्षा प्रणाली को देखना चाहिए. तो ये का ये एक विचार है कि हम जैसे मॉडर्न साइंस में, मॉडर्न शिक्षा में ये बहुत, जैसे आपने कहा कि मॉडर्न शिक्षा बुरी नहीं है, उसमें कुछ अधूरापन है, उसको फिर हमें पूर्ण करना है. मॉडर्न साइंस में, मॉडर्न शिक्षा में सोशल साइंस है, ये सारी चीज भाषाएँ हैं और साइंसेस हैं. साइंस को लेकर के आप देखिए, केमिस्ट्री में, बायोलॉजी में, फिजिक्स में बहुत सारे जो तत्व हैं उसको जानने के लिए हमारे प्राचीन भारतीय जो शिक्षा प्रणाली है और अध्ययन और जो एक ये अनुसंधान की प्रणाली है उसमें भी अन्वेक्षण किया गया था. ये सारे चीज़ें, परमाणु क्या चीज़ है, परमाणु का ये स्वरूप को जानने के लिए और फिर परमाणु का के सूक्ष्मतम स्वरूप किस तरह से हो सकते हैं, यहाँ तक कि आज जो क्वांटम फिजिक्स से बताया जाता है उस वहाँ तक जा करके वो पर ये भगवान बुद्ध के समय उनके प्रवचनों में मिलता है और फिर इसके बाद आचार्य नागार्जुन ने उसको और युक्ति पूर्वक खुलासा करके बहुत ही विस्तार से स्थापित किया. इसमें यह है कि आप परमाणु को अगर आप खोजने जाएंगे तो खोजते खोजते जो है अंत में कुछ मिलने वाला नहीं है. अब ये बहुत ही गंभीर चिंतन का वो है, फलस्वरूप है और ये परमाणु पर हम विश्लेषण करके क्या हम भौतिक ज्ञान, भौतिक जो एक रियलिटी है उसके ज्ञान तक हम सीमित हैं? नहीं, उसके भौतिक के जो विश्लेषण है, परमाणु के विश्लेषण, इसके यथावत जानने से हमारे दृष्टि में परिवर्तन और हमारे दृष्टि में परिवर्तन आने से फिर वहाँ एक शाश्वत कूटस्थ जो आकर्षक है इतना लगता है और हर चीज़ हम हमेशा ये थोपते हैं कि कुछ गलत करता है तो फिर किसी और पर थोपते हैं, कुछ गलत चीज़ हो जाते हैं, कोई फिर ये अनिश्चित चीज़ें हो जाते हैं तो दूसरों पर थोपते हैं और हम अपने उसमें एक जिम्मेदारी का वो नहीं वो लेते हैं. तो सारे ये प्रथा जो है भारतीय प्रथा अन्वेषण, उससे हमारे दृष्टि में परिवर्तन आते हैं और दृष्टि में परिवर्तन आने की वजह से फिर हमारे सोच विचार में परिवर्तन आता है और फिर हमारे अंततः फिर व्यवहार में परिवर्तन आता है. ये प्राचीन भारतीय परम्परा और विशेष रूप से नालंदा परम्परा जो है, तो ये इस परंपरा के अनुसार शिक्षा में, जैसे हम ये बता रहे थे कि फिजिक्स और केमिस्ट्री आदि में क्या क्या होता है ये सब जानना बहुत आवश्यक है और उसके फिर हम तुरंत ये केमिस्ट्री
इसके फिर इस काम के लिए फिर ये केमिस्ट्री चाहिए, केमिकल्स चाहिए, ये केमिकल्स चाहिए, और इसके फिर संबंध से योग से ये बनता है, ये हमारे काम क्या हो सकता है, ये सारे जानते हैं, लेकिन हमारे भीतर की जो केमिस्ट्री है वो नहीं जानते। वो क्योंकि भौतिक के उस प्रणाली में भीतर की केमिस्ट्री अभी तक वो विश्लेषण नहीं किया गया था और उसमें एक्सप्लोरेशन नहीं हुआ, लेकिन प्राचीन भारतीय परंपरा में, खास करके नालंदा परंपरा में, भीतर की जो केमिस्ट्री है वो पूरी तरह से सूक्ष्मतया है, फिर वो चित्रित है और फिर व्यवस्था किए हुए हैं। उसको जानने से हम अपने भीतर के जो तत्व हैं, जैसे क्रोध है, द्वेष है, मोह है, ईर्ष्या है, इस वजह से जब हमें परेशानी होती है तो तुरंत जान पाएंगे ये जो ये एक दुख हो रहा है ये मेरे भीतर जो वो उस केमिकल की वजह से होता है या फिर मानसिक तत्व की वजह से होता है और उसको हमें ठीक करना। तो इसलिए परम पावन जी का ये दर्शन है कि जिस तरह हम केमिस्ट्री बायोलॉजी वगैरह स्कूलों में सीखा जाता है, ये सारे स्कूल में सीख मेंटल सिस्टम और सिस्टम ऑफ इमोशंस एंड रेगुलेशन ऑफ सिस्टम्स, रेगुलेशन ऑफ द इमोशंस, और ये सब सुख ढूंढने के लिए, दुख का निवारण करने के लिए हम अपने भीतर ही सारी चीज़ें हैं उसको जानना चाहिए, और उसको जानने के लिए स्कूल के पाठ्यक्रम में भी होना चाहिए। ये कोई धर्म विशेष से जुड़ा हुआ नहीं है, ये तो एक लॉ ऑफ नेचर है, रियलिटी है आउट देयर इन द वर्ल्ड विद इन आवर सेल्फ। तो इसको जान के स्कूल के एजुकेशन सिस्टम में ये सारे आ जाए तो फिर क्रोध कम हो सकते हैं, द्वेष कम हो सकते हैं, कम क्या फिर यहाँ तक क्षीण कर सकते हैं। तो इन सब के क्षीण होने पर सुख होना निश्चित है, शांत होना निश्चित है। गुरु पवन जी इस पर जोर देते हैं और स्कूल सिस्टम के लिए एक करिकुलम भी डेवलप हुआ है और ये आज कनाडा में, अमेरिका के, यूरोप के बहुत सारे स्कूल ये संचालित हो रहा है। जी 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 सर इनफैक्ट सर आप यदि मतलब सर हम ऐसे देखें तो अल्टीमेटली सर जो लाइफ में चाहिए होता है वो शांति चाहिए होती है सर। मतलब आप कितना भी कुछ हम मटेरियलिस्टिक सर और अभी स्पेशली इन दिस पेंडेमिक पीरियड सर हम ये देख रहे हैं कि कितना भी आपके पास मतलब पैसा हो, कुछ भी हो, बट आपको कुछ काम नहीं आ रहा है सर। आपको काम क्या आ रहा है? आपका कामनेस, आपका शांति, आपका जो मन के है। तो सर वो ये बहुत सब चीजें सर रियली इतनी रिलेवेंट हैं और सर ये मुझे लगता है यंगर जनरेशन के अलावा सर सभी लोगों में जाने की जरूरत है, बिकॉज इस पेंडेमिक ने हमको बहुत कुछ सिखाया सर कि कैसे लाइफ को लीड करना है सर। एक बार हम फिर अंतर्मुखी हुए हैं इसके वजह से सर। तो बहुत ही आपने बहुत ही अच्छा बताया सर और सच में हिज होलीनेस का जो एक मार्गदर्शन है सर समय समय पर ये बहुत इम्पोर्टेंट है लाइफ में सर। जी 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 श्वेता। यस सर, आपने बुद्धिस्ट टेक्स्ट जो संस्कृत और तिब्बती भाषा में थे उनको आपने हिंदी में ट्रांसलेट किया है सर। मुझे आपसे ये पूछना है आपका क्या ऑब्जेक्टिव था, आपने उसे कैसे हासिल किया और सर उसका रिजल्ट क्या हुआ है? देखिए हमारे इस संस्थान की स्थापना के पीछे दूसरे संस्थानों के अपने अपने उद्देश्य होते हैं, लेकिन इस संस्थान की स्थापना के पीछे उद्देश्य तिब्बती परंपरा, जो कि प्राचीन भारतीय परंपरा नालंदा परंपरा और फिर तिब्बत में विकसित बहुत सारी संस्कृतियां हैं, तो उन सब का संरक्षण करना कोई एक ये प्राथमिकता ही है। इसके साथ साथ फिर एक और महत्वपूर्ण एक चीज है कि वो भारतीय जो विद्या परंपरा जो नालंदा, तक्षशिला, विक्रमशिला आदि का था, तो वो फिर जो लुप्त प्राय है उसको फिर पुनर्जीवित करना और फिर पुनर्उद्धार करना, हम लोग इस शब्द को शब्द का प्रयोग करते हैं पुनर्उद्धार करना, वो भारत से 7वीं शताब्दी से लेकर के 12वीं के उत्तरार्ध तक भारत से तिब्बत में हजारों की संख्या में ग्रंथ और पोथियां ताड़पत्र पर ले गए थे और वहां हजारों की संख्या में फिर ये गए और वहां तिब्बती भाषा में अनुवाद हुआ।
और तिब्बती भाषा में अनुवाद होकर के आज मूल ग्रंथ संस्कृत का करीब 90% लुप्त है। और उस उन ग्रंथ ये ग्रंथों में आप दर्शन है, प्रमाण है, साइकोलॉजी है और ये है लॉजिक के हैं, फिर मेडिसिन के हैं और साधना के लिए हैं और फिर आप कला के लिए हैं, काव्य हैं, व्याकरण है, इस तरह के पंच महाविद्या और पंच लघु विद्या से जुड़े हुए ग्रंथ 5,000 से अधिक तिब्बती भाषा में संस्कृत से अनुवाद किया गया। कुछ ग्रंथ प्राकृत में भी था, प्राकृत से भी अनुवाद हुआ, कुछ पाली से भी अनुवाद हुआ, लेकिन 95% ग्रंथ संस्कृत का ही था। क्योंकि नालंदा यहाँ महायान परंपरा के विहार था तो उसमें फिर वहाँ से अधिकतर ग्रंथ जो है वहाँ से और तक्षशिला विक्रमशिला आदि के विद्वानों के द्वारा रचित और भगवान बुद्ध के ये प्रवचन और सूत्र हम कहते हैं वो करीब 1,500 से अधिक हैं और भारतीय आचार्यों के द्वारा रचित ग्रंथ 3,500 से अधिक तिब्बती भाषा में अनुवाद किया। तो वो फिर अब यहाँ भारत में लुप्त है तो उसे हम पुनर्उद्धार कर रहे हैं तिब्बती अनुवाद के आधार पर। तिब्बती अनुवाद के आधार पर हम संस्कृत में फिर से ला रहे हैं इसके। अब संस्कृत में लाना ग्रंथ का एक ओरिजिनल रूप वापस लाने का प्रयास है, लेकिन वो फिर उसका रीच आउट जो है सीमित है पंडितों और विद्वानों तक ही, लेकिन उसको एक सामान्य जनों तक पहुंचाने के लिए इसका फिर हम हिंदी में भी अनुवाद करते हैं, कदा कदा ये अंग्रेजी में अनुवाद करते हैं, लेकिन अधिकतर हिंदी में अनुवाद करते हैं और जनरल पब्लिक के रीच आउट के लिए। तो ये हमारा इस संस्थान का एक बड़ा वो है, उद्देश्य है कि अब तक हमारे यहाँ से करीब 100 से अधिक के ग्रंथों का, अब देखिए 5,000 ग्रंथ है उसमें अभी 100 से अधिक करीब 100 ग्रंथ का उद्धार हुआ है और करीब 200 ग्रंथों का हिंदी अनुवाद भी हुआ है। तो ये इसके पीछे जो एक लुप्त जो विद्या है, विद्या परंपरा है, इसका फिर पुनः लाने के लिए प्रयास। सर मेरी एक उत्सुकता है सर कि तिब्बत में सर आपने जैसे कहा कि संस्कृत स्क्रिप्चर्स को सर आपने मतलब वहाँ पे तिब्बती लैंग्वेज में सर उनको अनुवाद किया गया, सर ये तिब्बत पे ये प्रभाव कैसे आया सर भारतीय संस्कृति का, मतलब लाइक स्क्रिप्चर्स का अनुवाद होना या फिर बुद्धिज्म का वहाँ पे स्प्रेड होना सर, सर बिकॉज वो जो जगह थी वहाँ पे और भी कोई रिलीजन बहुत अच्छे से आ सकता था, प्रभावी हो सकता था सर, पर बुद्धिज्म ही क्यों हुआ? और फिर सर उसमें मेरी एक और क्यूरियोसिटी है कि नालंदा जो महायान परंपरा है सर वो प्रभावी कैसे हुई, मतलब और सबके अलावा वो इतनी प्रभावशाली वहाँ पे क्यों है? जी हाँ, जब तिब्बत में राजा सोंगजन गांबो, एम्परर सोंगजन गांबो, जिन्होंने पूरे तिब्बत को एक यूनिफाई करके एक बनाया था, तो उनके समय उनके ये विवाह जो है चाइना के प्रिंसेस से लाया था और एक नेपाल के प्रिंसेस, तो इन दोनों देशों से दो प्रिंसेस लाई गई और दोनों प्रिंसेस, क्योंकि चीन में भी बुद्धिज्म वहाँ वो प्रभावशाली ढंग से एक राष्ट्र धर्म के रूप में था और नेपाल में भी राष्ट्र धर्म के रूप में था, दोनों प्रिंसेस के साथ जो एक सामान लाए गए थे वो दोनों ने एक बुद्ध की प्रतिमा और भगवान बुद्ध से जुड़े हुए ये बौद्ध धर्म से जुड़े हुए लाए थे, तो मूर्ति जो लाए थे वो फिर भगवान बुद्ध का मूर्ति आज भी तिब्बत में है, हासा में है, उन दोनों के द्वारा लाए गए जो मूर्तियाँ थी अलग अलग से उनके लिए एक अलग से मंदिर बनाए गए थे और उससे प्रभावित होकर के फिर तत्कालीन एम्परर सोंगजन गांबो ने फिर ये तय किया कि हम ये भारत ये बुद्धिज्म अपनाएंगे। और ये एक दूसरा निर्णय था कि हम, क्योंकि उस समय चीन में बौद्ध धर्म सेकेंड सेंचुरी एडी में वहाँ गए थे और शुरुआत वहीं से हुई थी, तो हमसे करीब 400-500 पहले थे और काफ़ी स्थापित भी हो चुके थे और नेपाल में भी था ही था,
फिर लेकिन एम्परर और तत्कालीन जो मंत्री और सारे लोगों ने ये एक निर्णय लिया कि हम चीन से नहीं लाएंगे। अगर लेता तो गमनागमन के लिए और सुविधा होती, इतना पहाड़ हिमालय पार करके आने की जरूरत नहीं थे। लेकिन उन्होंने बहुत दूर दृष्टिपूर्वक ये निर्णय लिया कि नहीं, ओरिजिनल प्लेस से ही लाना चाहिए, सेकेंड सोर्स है, सेकेंडरी सोर्स से नहीं, हमें सीधा भारत जाकर के लाना चाहिए। और उस समय भारत में नालंदा और तक्षशिला आदि का पीक डेवलपमेंट था, तो ये स्वाभाविक है कि जो बेस्ट है वही जाएंगे। जैसे आजकल हार्वर्ड में जाने के लिए लोग बहुत प्रेरित होते हैं क्योंकि वो पीक है, उसी तरह नालंदा में जाने के लिए, और फिर औदंतपुरी, तक्षशिला आदि में भी गए थे, लेकिन नालंदा में भी बहुत लोग गए थे और फिर औदंतपुरी में भी बहुत लोग गए थे। तिब्बती वहाँ के एक राष्ट्र के पैट्रोनेज पर भारत में भेजा ये किया करता था पूरे ग्रुप में, और मेधावी नवयुवकों को वहाँ से फिर संकलित करके फिर भारत में भेजा करते थे, और यहाँ से वापस जा करके शिक्षा पूरी तरह से होने के बाद फिर वहाँ जा करके विद्वान बनने के बाद अपना ये काम किया करते थे। तो वो मैं समझता हूँ कि एक इस कारण से हुआ। और जैसे मैंने कहा कि भारत से लाने की जो एक हुआ, अगर चीन से लाया होता तो बहुत सारे लिमिटेशंस होता। वहाँ जितना ग्रंथ अभी 5,000 से भी अधिक विभिन्न विद्या के को लेकर के विभिन्न हर चीज़ में होलिस्टिक है, अब ये इतना विस्तार है कि कम समय में बात नहीं किया जा सकता है। हाँ, विद्या के क्षेत्र को लेकर के, गंभीरता को लेकर के, कितना एक विशेष एक बाद में अनुवाद का केंद्र स्थापित हुआ, जिसमें फिर भारत से बहुत सारे सैकड़ों की संख्या में भारत के ये महापंडित क्रीम ऑफ द क्रीम श्रेष्ठ आचार्यों को वहाँ निमंत्रित किया जाता था, और बहुत लोग तो तिब्बत में रहे और वहीं फिर अपने शेष जीवन वहाँ बिताए थे, और वहाँ फिर ग्रंथ की रचना भी की, और कुछ लोगों ने तो वहाँ तिब्बती में अनुवाद ही नहीं, फिर तिब्बती भाषा में भी उन्होंने ये शुरू में ही संरचना की है, ऐसे भी कहा जाता है। तो जी, और इस तरह से प्रेरित भी हुआ, और फिर भारत आकर के सैकड़ों की संख्या में नवयुवकों को भेजा करते थे, और सैकड़ों की संख्या में भारत के आचार्यों को वहाँ निमंत्रित किया जाता था। तो एक ट्रैफिक था उस समय विद्वानों का, गमनागमन ये बहुत ही एक हाईवे हुआ करता था। जी सर, सर आपने सर नागार्जुन की फिलॉसफी पे सर आपने बहुत काम किया हुआ है सर। सर मुझे थोड़ा सा, बिकॉज सर मैं बहुत तो नहीं जानती, सर हमारे दर्शकों को आप थोड़ा सा बताएंगे कि उनकी जो पर्ल ऑफ विजडम है सर, वो उसके मतलब एक या दो हमसे आप बांटना चाहें सर। हाँ, आचार्य नागार्जुन ने, जैसे मैंने शुरू में कहा कि जितने भी हमारे सामने हमें दिखता है और हमारे चित्त मन को शांत करने के लिए, और जब अशांत होता है तो किससे अशांत होता है, बाहर की चीज़ से, हम ये क्रोधित हो जाते हैं या फिर आसक्त हो जाते हैं किसी से, आसक्ति की वजह से, जब आसक्त और फिर अपने इष्ट चीज़ों को नहीं मिल पाते हैं तो फिर दुखी हो जाते हैं, मिलने से कोई रोकता है तो उसके प्रति फिर क्रोध होता है, यही सारे चीज़ें इसी में पूरे जीवन बीत जाता है। तो आचार्य नागार्जुन और भगवान बुद्ध के देशना में प्रज्ञपारमिता शास्त्र, जिसमें वस्तु स्थिति जो है बहुत गंभीर रूप से बताए गए हैं, और दूसरे पक्ष उसमें साधना पक्ष भी, एक ही सूत्र में आप साधना पक्ष और दर्शन पक्ष दोनों देखने को मिलेगा, और वो बहुत ही विशाल वो है, सूत्र है। तो आचार्य नागार्जुन ने दर्शन पक्ष को और फिर एक व्यवस्थित ढंग से एक सिस्टमेटाइज और युक्तिपूर्वक स्थापित किया, और उसमें उनका ये था कि आपने सुना होगा शून्यवाद। जी सर। हाँ, ये शून्यवाद जो है
ये एक शून्य का मतलब कुछ कोई चीज नहीं है, इसका मतलब अंग्रेजी में एम्प्टीनेस से अनुवाद किया है, किसी ने वाइडनेस भी किया है, आजकल अधिकतर एम्प्टीनेस का शब्द ही प्रयोग किया जाता है। शून्यवाद जो है वो एक पूरे पूरी तरह से निगेशन नहीं करते हैं, वस्तुतः जो है जिस तरह हमको दिखता है शाश्वत, कूटस्थ और फिर ये तटस्थ, इस तरह बाहर हमको दिखता है कोई चीज, आप अगर देखते हैं किसी को बुरा लगता है तो वो पूरी तरह से गलत ही लगता है, कोई चीज आकर्षक लगता है तो वो पूरी तरह से पूर्ण रूपेण फिर आकर्षक और गुणवान लगता है। ये सारी चीजें जो है वो हमारे दृष्टि से वस्तु पर है कि नहीं, ये फिर विश्लेषण करना है, और विश्लेषण करने पर जैसे मैंने कहा कि ये कॉन्फ्यूसियस में भी प्राप्त नहीं है, कुछ नहीं है, पूरी पूर्ण रूपेण हमारे द्वारा कल्पना द्वारा फिर उस पर इम्पोज किया हुआ है और थोपा हुआ है, और यदि विश्लेषण कर ये किया जाए तो इस जिस ढंग से हमें दिखता है उस ढंग से नहीं है। ये बहुत ही एक गंभीर फिलॉसफी है, और यही शून्यवाद का जो ग्रंथ ये फिलॉसफी है दर्शन, ये आचार्य नागार्जुन ने उनको इस दर्शन का एक फाउंडर भी माना जाता है, मूल तो भगवान बुद्ध के सूत्रों में प्राप्त है, लेकिन उन्होंने लॉजिकली प्रस्थापित करके फिर व्यवस्थित करके हमारे सामने लाया, और उनके शिष्य ने इसको और आगे ले करके और तिब्बत में आचार्य नागार्जुन के ग्रंथों पर अध्ययन अध्यापन बहुत ही वो गंभीर रूप से होता है, और इतना ही नहीं तिब्बती विद्वानों ने भी भारतीय आचार्यों और भगवान बुद्ध के उपदेशों और सूत्रों पर टीका टिप्पणी व्याख्या आदि बहुत विशाल कार्य किए। जी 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 सर, आज जो हमारी शिक्षा पद्धति है, हमारी जो एजुकेशन सिस्टम है, दैट डज नॉट एनकरेज स्किल डेवलपमेंट, और एक गैप आ जाता है, जो युवक अपनी डिग्री लेके बाहर निकला है, he doesn't have any skill जो उसे एक एज दे आज के जॉब मार्केट में या कहीं पे। सर, इस गैप को हम कैसे कवर कर सकते हैं, वेयर नॉर्मल एजुकेशन इवन एंड्स अप गिविंग स्किल्स टू द स्टूडेंट। अब ये स्किल एक तो मानसिक स्किल भी है, एक फिर आपके हाथ स्किल करना ये भी है, दोनों है। एक मानसिक स्किल का जहाँ तक का सवाल है, उसमें अगर हम ये किसी के साथ जाते हैं, किसी मीटिंग में जाते हैं, किसी लोगों से मिलते हैं, उस समय अपने मानसिक भावनाओं को नियंत्रित करने की जो एक कला है वो सीख जाएं, तो व्यक्ति खुद खुश रह सकते हैं और दूसरों को भी खुश रख सकते हैं, और फिर पूरे वातावरण को कलुषित नहीं करने के लिए वो अभ्यास कर सकते हैं, उससे फिर स्किल्ड हो सकते हैं। जहाँ तक हैंड स्किल की बात है, वो जी आज के नई शिक्षा प्रणाली में ये भरपूर लगाया हुआ है। आज जो अभी भारत सरकार के द्वारा अभी नवीन शिक्षा प्रणाली जो लाए हैं, उसमें स्किल के लिए बहुत बड़ा जगह दिए हैं। तो मुझे जब इससे पहले जब विदेश अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया यूरोप आदि में हम ये पढ़ाने जाते थे या ऐसे भी लेक्चर आदि के लिए जाते थे, तो उस समय मुझे लगता था कि हमारे यहाँ एक शिक्षा की जो प्रणाली है वो ये घिसा पिटी वाला ब्रिटिश शिक्षा प्रणाली है, और हाँ यूरोपियन और ब्रिटेन के शिक्षा सिस्टम बहुत आगे निकल चुके हैं, और उनके उसमें जिस प्रकार अभी हम ये रटवाते हैं, करिकुलम बहुत ज्यादा रखते हैं, और क्लास लेक्चर्स क्लास टीचिंग इतना ज्यादा है कि बच्चों को और सोचने के लिए समय मिलता नहीं है, और अपने सोचने की जो एक शक्ति है उसको विकसित करने के लिए कहीं उसमें वो नहीं स्थान नहीं है, और इसलिए हम एक मगिंग मगिंग के लिए और फॉर्मूलाज और सारी चीज मगअप करके फिर वहाँ एग्जामिनेशन के समय
ये अंग संभूत पर ये उल्टी करना है, वो जितना उल्टी कर सकते हैं उतना ही फिर वो सफल माना जा सकता है। वास्तविकता में क्या होना चाहिए कि व्यक्ति का अपना सोच कम सीखें, कम जो एक सीखें का मतलब लिटरेचर जो है कम हो, लेकिन मानसिक शक्ति, विचार करने की शक्ति, एक्सप्लोर करने की शक्ति, नेचर एक्सप्लोर करने की शक्ति, अपने हर समस्या को सुलझने का एक अपने भीतर से एक वो सोल्यूशन आ जाए, वो अगर सीखते हैं तब व्यक्ति परिपूर्ण कर सकता है, वो चाहे बाहरी हो चाहे भीतरी हो। तो वो आज के नई शिक्षा प्रणाली में काफ़ी कुछ चलाया गया है, लेकिन ये अब दिक्कत वही है कि ये किस तरह से मटेरियलाइज हो सकता है, अब टीचर कहाँ से लाएंगे ये। और विदेश में करिकुलम बहुत कम होता है, अमेरिका, कैनेडा, यूरोपियन, जापान, ऑस्ट्रेलिया आदि में करिकुलम बहुत कम होते हैं, और लेकिन टीचर के साथ बैठ बैठ करके वो सोचने के लिए और ये विचार करने के लिए प्रेरित करते हैं, और अपने आप से फिर वो कम आयु में भी वो काफ़ी मैच्योर दिखता है। और फिर जैसे आपने कहा कि स्किल के लिए बच्चों यूरोपियन कंट्रीज में 7वीं 8वीं कक्षा में वो तय करते हैं कि ये इसको फिर किस तरह किस दिशा में जाना चाहिए, और इनको कुछ वोकेशनल ट्रेनिंग भी दिया जाना चाहिए। तो वोकेशनल ट्रेनिंग उसके इंटरेस्ट के अनुसार वोकेशनल ट्रेनिंग दिया जाता है, और फिर 10th 11th 12th वगैरह के बाद अगर वो काम करना चाहें तो काम कर सकते हैं। हमारे यहाँ क्या होता है कि 10th 12th के बाद जरूर कॉलेज में जाना चाहिए, जरूर अनिवार्य रूप से ये यूनिवर्सिटी में जाना चाहिए, और फिर वहाँ भेड़े की तरह पूरा घुस जाते हैं, तो वहाँ से फिर पूरी तरह से शिक्षा मिले ना मिले, डिग्री मिल जाए तो कुछ नौकरी के लिए अपेक्षा करेंगे, लेकिन वहाँ ऐसा नहीं है। स्कूल के बाद बच्चे वास्तव में जाने लायक हैं और जाने की पूरी तरह से तीव्र इच्छा है तभी जाते हैं, तभी नहीं जाते हैं। और वोकेशनल ट्रेनिंग प्राप्त करके किसी न किसी रूप में काम में लग जाते हैं, तो वो एक बहुत बड़ा फर्क है। मैं समझता हूँ कि अभी नवीन जो शिक्षा ये वो है एक न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो बनी है, इसमें ये काफ़ी ये स्थान दिए गए। सर आपने इतना सही विश्लेषण किया है सर, क्योंकि मैं इस चीज़ से बहुत रिलेट कर रही हूँ, बिकॉज मेरा जो बेटा है सर वो इसी फेज में से गुजरा है सर, कि वही वो कहता था कि मैं जब कॉलेज में कुछ रटा रटा आया या बुकिश लिख देता था तो मुझे फुल मार्क्स मिलते थे, और यदि क्लास से मैंने कोई अपने तरफ से कोई इनोवेटिव चीज पूछी तो मुझे डांट पड़ती थी। ये सब कहने की क्या जरूरत है, जो किताब में लिखा है वही ना प्रस्तुत करो ये। जी सर, और सर तभी देखिए सर हमारे बच्चों में टैलेंट है सर, बाहर जाके वो कितना अच्छा करते हैं सर, और वही जी ना सर। तो मैं इतना आपकी कही बातों को मैं इतना अच्छे से फील कर सकती हूँ सर, एंड मुझे लगता है कि हमारी यंग जनरेशन इस बात से इतनी सहमत है कि वो ये यहाँ पे लैक करते हैं, वो चाह के भी सर इस चीज को इम्प्लीमेंट नहीं कर पाते हैं अपने नेचर में सर, बिकॉज सिस्टम ऐसा है। हाँ जी, अपने भीतर से जो खिल रहे फूल हैं उसको खिलने का अवसर नहीं है। जी सर, बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। और सर सच में आपने जैसा कहा कि जो न्यू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो अभी आई है हमको उससे बहुत उम्मीद है, पर फिर सर जैसा आपने कहा कि वो कहाँ तक अच्छी से लागू होती है वो भी बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है सर अभी। सर मैं आपसे एक और चीज, जी सर बिल्कुल सर, और सर आप जैसे लोग ही इन सब चीजों पे सर प्रकाश डाल सकते हैं और सिस्टम को प्रेशराइज कर सकते हैं कि उसको इफेक्टिवली इम्प्लीमेंट होनी चाहिए सर ऐसी चीजें। जी जी, हम लोगों के इस पर काफी मंथन किए, यूनिवर्सिटी को ये बताया गया थे पढ़ के अपना विचार व्यक्त करने के लिए, मैंने भी अपना विचार व्यक्त करके पत्र भी भेजा था, और फिर कई वेबिनार्स और कॉन्फ्रेंस आदि में इसकी चर्चा बहुत अनेक बार हुआ थी। बहुत बढ़िया सर। सर मुझे आपको एक बात एक और पूछनी थी सर, कि जो सारनाथ और बनारस है सर, इसका बुद्धिज्म में बहुत महत्वपूर्ण प्लेस है, और सर हम सतही तौर पे हम जानते हैं सर कि पहला जो बुद्ध भगवान का सर्मन था वो सारनाथ में हुआ था, इफ आई एम नॉट रॉन्ग सर। सर पर उस जी सर, सर पर उसमें क्या ऐसी खास बात थी जो सर हम आप जन सामान्य को सर बताना चाहेंगे? क्या खास बात इस चीज की? मतलब सर नहीं, उन्होंने जो कहा, उनका जो पहला जो सर वो था प्रवचन था सर बुद्ध भगवान का,
तो सर उसमें ऐसी उसमें क्या था सर, पहले प्रवचन में उन्होंने क्या कहा था लोगों से, क्या बताया अच्छा, था सर? पहले प्रवचन में क्या कहा गया था? तो पहला जो प्रवचन है, चार आर्य सत्य, ये दुख सत्य, समुदाय सत्य, निरोध सत्य और फिर मार्ग सत्य, ये चार चीजें जो है एक गौरवपुत्र ने सबसे पहले अपने प्रथम प्रवचन में कहा, उपदेश में, और उस उपदेश में आने वाले जितने भी ये भगवान बुद्ध का उपदेश था और पूरे ज्ञान का, साधना का, इसका एक फाउंडेशन ले किया, फाउंडेशन बिछा दिया कि दुख क्या चीज है, दुख को समझना चाहिए और दुख को ठीक से समझेंगे तभी जाकर के हम उससे उसका निवारण के लिए इच्छा होगी, और निवारण के लिए इच्छा होगी तो पहले देखना है ये इसका कारण क्या है, दुख का समुदाय मतलब उसका कारण क्या है। कारण हमारे कर्म है, हमारे सोच विचार है, हमारे मानसिक स्थिति है, तो वो एक दुख और दुख समुदाय दो है, संक्षेप में बताना है। और फिर अगर दुख का कारण है और दुख उन कारणों से फिर बनी है तो फिर इसका फिर निवारण हो सकता है कि नहीं, अगर निवारण हो सक नहीं हो सकता है तो उसको झेलना ही है, निवारण हो सकता है, इसका अंत हो सकता है, इसका हमारा अच्छा एक कन्विक्शन हो जाए तब फिर उसके निवारण के लिए क्या मार्ग है, किस से हो सकता है, और इसलिए फिर मार्ग सत्य और निरोध सत्य दो तरह के सेट है, एक दुख संसार परक दुख कार्य और कारण, संसार परक एक दुख है उसका फिर कारण समुदाय है और हमारे मानसिक क्लेश क्रोध मोह आदि और इससे प्रेरित कर्मों को समुदाय कहते हैं, और ये कारण है और उस कारण से प्रेरित होकर के जनित जो है दुख है, ये संसार परक दो सत्य है, और इससे मुक्त होने के लिए या फिर अवरुद्ध निर्वाण संभव है कि नहीं, इन कारणों का और इन दुखों का अंत संभव है कि नहीं, ये हम समझते हैं और एक्सप्लोर करते हैं तो फिर समझ में आता है कि ये हमारे क्रोध अंध हो सकता है, क्रोध क्षीण हो सकता है, तो फिर और क्षीण हम अपने प्रयास से क्यों नहीं कर सकते, उसका अवॉइड भी कर सकते हैं, उसको क्षीण भी कर सकते हैं, उसको पूरी तरह सबदू भी कर सकते हैं, उसका पूरी तरह से निवारण भी कर सकते हैं, ऐसे करने के लिए फिर मार्ग जो सत्य है वो पूरी तरह से दिखाया गया जिससे हम एक शांति का मार्ग स्थापित कर सकते हैं। ये भगवान बुद्ध के पूरे जीवन काल की जो एक वो है प्रवचन और स्पिरिचुअल सिस्टम का एक पृष्ठभूमि उन्होंने बिछाया, और इसी के आधार पर आप जहाँ कहीं भी भगवान बुद्ध का प्रवचन है, उनके जीवन के अंत के प्रवचन भी हैं, उन सारी चीज इसी पर आधारित है। सर और कितना आज मतलब कितना सर ये उस समय कही गई बातें सर आज भी कितनी लागू होती हैं सर, कि हम ये सब चीजें यदि सीख लें सर कि दुख का कारण क्या है, उसका निवारण क्या है, तो सर मुझे लगता है सभी समस्याओं का हल है सर इस बात में। बिल्कुल बिल्कुल सर, मैं आपसे एक आखिरी सवाल ये पूछूंगी, आज हिज होलीनेस का बर्थडे है सर, आप उनको किस तरह देखते हैं एक एम्बेसडर के तौर पे सर, एक सिंबल ऑफ पीस लव एंड कंपैशन के तौर पे सर, आप उनको किस तरह से देखते हैं सर? हाँ, ये परम पावन दलाई लामा जी एक करुणा की मूर्ति है, इसमें कोई दो राय नहीं है, और हम परंपरागत रूप से भी हम मानते हैं, और लोग जो फिर एक बौद्ध धर्म की दृष्टि से नहीं लेकिन उनके संपर्क में आकर के उनके कार्य क्षेत्र में से परिचित हैं और उनके जो विचार से परिचित हैं वो भी मानते हैं कि ही इज एब्सोल्युटली अ सिंबल ऑफ कंपैशन एंड लव, तो ये कहते हैं, और वो कहाँ तक पहुँचे हैं आज पूरे दुनिया में, और यहाँ तक कि मैं ये मानता हूँ कि इतने कम समय में उन्होंने पूरे ये विज्ञान में एक भूस्खलन जैसे इतना एक वो हुआ है, उनके साथ फिर वैज्ञानिकों के विश्व के शीर्ष वैज्ञानिकों के साथ संवाद हुआ, और उन संवाद के कारण साइंस में बहुत सारे योगदान उन्होंने दिया, जिस वजह से साइंस के दिशा में भी बदलाव आया है, साइंस के स्वरूप में भी बदलाव आया है, साइंस के जो
कार्य क्षेत्र है उसमें भी बदलाव आया है। तो अब साइंस जो है एक मनुष्य स्थिति का विश्लेषण करते हुए फिर कैसे एक शांति और ये सुख लाया जा सकता है इसके दिशा में जा रहे हैं और साइंटिफिकली इसमें जा रहे हैं। ये एक किसी धार्मिक के प्रथा के प्रति विश्वास के आधार पर नहीं लेकिन विश्लेषण पर आज इस पर साइकोलॉजी और क्लिनिकल साइकोलॉजी और न्यूरो साइंस न्यूरो साइकोलॉजी आदि क्षेत्र में बहुत सारे परिवर्तन हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि पूरे विश्व में शांति लाने के लिए एकेडेमिक दृष्टि से साइंस की दृष्टि से स्पिरिचुअली सॉलिनेस हर ये धर्म के लोग एक साथ आए एक हारमोनी हो ये उनका बहुत ही जीवन के चार लक्ष्यों में से एक लक्ष्य रिलीजियस हार्मोनी है। सभी धर्म के साथ मिलकर जीना एक दूसरे के प्रति आदर रखना तभी जाकर के हम एक रिलीजन जो है हमेशा मानते हैं कि प्राचीन भारतीय परंपरा जिसमें हर प्रकार के धर्म के धार्मिक के जो तो एक परंपराएं हैं वो सहिष्णुता पूर्वक जीते हैं और आपस में आदान प्रदान के साथ जीते हैं। ये हमेशा कहा करते हैं कि भारत एक मात्र एक ऐसे उदाहरण जो हजारों वर्ष से चले आ रहे हैं एक ऐसे उदाहरण है जिसमें सभी धर्म के लोग और सभी धर्म के परंपरा एक साथ जीते हैं और खुशहाली और परस्पर सहयोग और एक परस्पर योगदान के आधार पर जीते हैं। ये कहीं और देखने को नहीं मिलेगा तो भारत से सीखना चाहिए। ये परम पावन जी जहाँ भी तो विदेश में कई जगह उन्होंने ये कहा है तो इसलिए मैं समझता हूँ कि परम पावन जी का जो एक करुणा का जो एक फैलाव है वो बहुत ही व्यापक है और उनके ज्ञान के अनुसार जैसे साइंस और एजुकेशनिस्ट का इन सब पर प्रभाव डालते हुए और जन साधारण को एक उनका ग्रंथ है ये एक आर्ट ऑफ हैप्पीनेस करते हैं एक उदाहरण कई ग्रंथ है आर्ट ऑफ हैप्पीनेस जो है वो ये 38 भाषाओं में अनुवाद हुआ है। उससे मिलियंस ऑफ मिलियंस लोगों के अपने जीवन में परिवर्तन जी सर सर वो मैंने भी सर पढ़ा है आर्ट ऑफ हैप्पीनेस उनका और वैसे तो मैं सर उनकी बहुत बड़ी फैन हूँ। सर एक स्पिरिचुअल गुरु है ही वो एक रिलीजियस गुरु भी है सर सब कुछ है पर उसकी सर उन सब के अलावा सर जो एक सामान्य जन को जो सर उनको देखती से जो एक सर एक पॉजिटिव वो मिलती है सर एनर्जी मिलती है सर वो अनबीटेबल है सर। मतलब उसके लिए आपको ज्ञानी होने की जरूरत नहीं सर कोई भी उनको देख के उनको एक जो एक ऑरा है सर उनका ना सर तो सर वो मैं बचपन से सर उस बात की बहुत बड़ी फैन थी कि वो मुझे बहुत अच्छे लगते थे सर वो और अब तो सर थोड़ा कुछ उनके बारे में पढ़ के तो लगता है कि ही इज ग्रेट। सर हमने आपसे सिर्फ 30 मिनट्स का टाइम लिया था और टाइम हमारा कब खत्म हो मतलब 30 मिनट्स हम एक्सीड कर गए इसके लिए हम आपसे माफी चाहेंगे पर सर हम इस बात से बहुत खुश हैं कि आज हमारे को इतनी बातें जानने को मिली सर और इतनी अनमोल चीजें आपने हमें बताई हैं कि सर हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं सर। और दूसरी बात सर आज जो पावन मतलब दिन है हमारे लिए उसमें हम आपसे जुड़ सके सर इसके लिए हम अपने आप को बहुत भाग्यशाली समझते हैं सर। तो सर श्वेता आप आइए कंक्लूड करिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप अवसर देने के लिए और आप लोगों से बात करके बहुत सारे श्रोता के साथ जुड़ने के लिए आज इस पवन दिवस पर कुछ परम पावन जी के बारे में ये बताने के लिए सुनने के लिए जो अवसर मिला बहुत अच्छा लगा धन्यवाद। सर द बुक द आर्ट ऑफ हैप्पीनेस हैज इन्फ्लुएंस्ड मिलियंस ऑफ पीपल अराउंड द वर्ल्ड एंड इट्स एन ऑनर फॉर मी टू कनेक्ट विद यू एंड ऑल ऑफ अस हियर टू कनेक्ट विद यू टुडे ऑन द ओकेजन ऑफ द बर्थडे ऑफ हिज होलीनेस दलाई लामा एंड दिस हैज बीन सच अ फुलफिलिंग सेशन इवन ऑन अ पर्सनल लेवल फॉर मी Exactly. That I will remember this for years to come, sir. Thank you so much for taking out your precious time and joining in with us today and sharing so much from your pearls of wisdom with our viewers
and patron, sir. Thank you so much, sir. We are indeed very grateful to you. Thank you so much. Thank you.